तो हम आ चुके हैं एक और नए वीडियो के साथ। और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं 12 जुलाई की टाइपिंग से संबंधित फुल रिव्यू। मैटर कैसा, कितने फेल, कितने पास, प्रेजेंटेशन कितनी रही। तो आइए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बता दें, फर्स्ट शिफ्ट की अगर बात करें तो मैटर के बारे में बात कर लेते हैं। मैटर की अगर बात करें तो इजी टू मॉडरेट लेवल का मैटर फर्स्ट शिफ्ट में इंग्लिश का देखने को मिला है। ठीक है, आप ज़्यादा हार्ड नहीं कह सकते हैं, मॉडरेट और इजी वर्ड यहाँ पे देखने को मिले हैं। और कॉमा और फुल स्टॉप के तो कहीं कहीं देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, तो ये ज़रूर प्रैक्टिस करके जाइए। और मैं आपको बता दूं कि मैटर जो है किसी शिफ्ट में हार्ड हो जाता है, मगर ज़्यादा इतना भी हार्ड नहीं होता है कि जो मेरी टाइपिंग पे हार्ड टफ लेवल का दिखा रहा है उतना हार्ड नहीं होता है। हार्ड होता है मानते हैं, मगर ज़्यादा नहीं होता, नॉर्मल हल्का फुल्का इधर उधर हो जाता है, एवरेज में रहता है मॉडल लेवल। आप मॉडल लेवल की अगर प्रैक्टिस करके जा रहे हैं मेरी टाइपिंग पे तो वैसा ही मैटर आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। उससे इजी मिल गया तो आपके लिए बहुत अच्छा चांस है, स्पीड और बढ़ के आएगी। और अगर मॉडल लेवल का है तो आप शर्तियाँ निकाल लेंगे, जितनी स्पीड घर पे आ रही उतनी ही। अब बात कर लेते हैं हिंदी के बारे में। हिंदी के बारे में अगर बात करें तो हिंदी में भी मैटर मॉडल लेवल का था। और यहाँ पे ये वाला लेटर देखने को मिल गया है। और आपको बता दें कॉमा भी मिल गया है, फुल स्टॉप मिल गया है। ये तीन चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली हैं। और नंबर रॉ से बहुत कम लेटर आ रहे हैं। और जो मैं बता दूं, यहाँ पे ज़्यादातर टाइपिंग के लिए नंबर रॉ के बहुत ही कम लेटर टाइप करने को आ रहा है। 1 से 2 कभी कभी आ जाते हैं, वैसे नहीं भी आते हैं। तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि प्रैक्टिस आप करते रहिए सभी चीज़ की, मगर आपको अगर अच्छा मैटर मिल जाता है तो अच्छी बात है। अब टोटल बात कर लेते हैं, टोटल नंबर ऑफ़ स्टूडेंट कितने प्रेजेंट हुए हैं उनके बारे में देख लेते हैं। अब बात करें अगर स्टूडेंट की तो 143 स्टूडेंट यहाँ पे प्रेजेंट हुए हैं। और फेल होने वालों की बात करें तो 49 कैंडिडेट यहाँ पे फेल हो गए हैं। 143 में 49 कैंडिडेट फेल हुए हैं। अब देख लीजिए कितना परसेंटेज यहाँ पे निकल के आ रहा है। लगभग 25% यहाँ पे कैंडिडेट फेल हुए हैं आज फर्स्ट शिफ्ट की अगर बात करें। और सेकेंड शिफ्ट में अगर देखें तो सेकेंड शिफ्ट के मैटर के बारे में पहले देख लेते हैं। इंग्लिश की अगर बात करें तो इंग्लिश का मैटर मॉडल लेवल का था, मतलब इजी वर्ड भी कुछ थे और टफ लेवल के 1-2 वर्ड देखने को मिले हैं, ज़्यादा नहीं मिले हैं। मॉडल लेवल के ज़्यादा वर्ड यहाँ पे देखने को मिले हैं। और डैश का चिन्ह यहाँ पे देखने को मिल गया है। न्यूमेरिक भी मिल गए हैं इसमें, इस वजह से थोड़ा हार्ड ज़रूर है, मगर कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है। आप प्रैक्टिस करते हैं अगर मॉडल लेवल की तो आपके लिए ईजी ही होगा। अब बात कर लेते हैं हिंदी के बारे में। यहाँ पे हिंदी के बारे में क्या है आज की राय। आज का हिंदी का अगर बात करें तो हिंदी में इजी देखने को मिला है। कॉमा और फुल स्टॉप 2 ही स्पेशल कैरेक्टर यहाँ पे देखने को मिले हैं। और मैटर इजी था, चंद्र बिंदी भी देखने को मिल गई है। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, नॉर्मल मैटर आ रहा है। ठीक है, तो और भी कोई अगर आपको क्वेरी रह जाती है तो आप हमें कमेंट कर दीजिएगा, तो हम उसके बारे में आपके लिए ज़रूर वीडियो बनाएंगे। अब देख लेते हैं यहाँ पे टोटल प्रेजेंटेशन कितनी रही है। प्रेजेंट होने वालों की अगर बात करें तो इस शिफ्ट में 163 कैंडिडेट यहाँ पे प्रेजेंट हुए हैं। अगर फेल होने वालों की बात करें तो यहाँ पे 48 कैंडिडेट फेल हो गए हैं सेकेंड शिफ्ट में। और यहाँ पे हिंदी में अगर बात करें तो हिंदी में केवल 3 कैंडिडेट फेल हुए हैं, हिंदी में केवल, बाकी इंग्लिश में और हिंदी में दोनों में फेल हैं। तो ये जानकारी आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं। और इसी तरीके के वीडियो पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और भी हम मेरी टाइपिंग के डेमो वीडियोस हम लेकर आ रहे हैं, तो आप उनको ज़रूर देखें, जो आपके लिए सफलता के लिए लाभदायक हो सकते हैं। तो
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।